रॉ फिजेट स्पिनर। ये रॉ फिजेट स्पिनर डिजाइन किया गया है एक शो पीस के लिए और ये काफी अच्छा डेस्कटॉप एक्सेसरी भी है। बात करें इसके फीचर्स की तो ये काफी स्मूथ और कॉम्पैक्ट है, जिसे आप कहीं भी अपने साथ ले जा सकते हैं और इसे आप काफी कंफर्टेबली होल्ड भी कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।